अगर आपकी गाड़ी में आवाज़ आ रही है, आवाज़ तो बहुत तरीके की होती हैं। मैं आपको बताता हूँ व्हील बेरिंग की आवाज़ कैसी होती है और कब आती है। व्हील बेरिंग की आवाज़ एक हमिंग टाइप की साउंड होती है जो स्पीड के साथ बढ़ेगी। जैसे जैसे आप गाड़ी की स्पीड बढ़ाओगे वैसे वैसे आपकी केबिन में नॉइज़ ज़्यादा बढ़ेगी, और उससे आप समझ जाएंगे कि कोई ना कोई आपके चारों पहियों में से कोई एक बेरिंग या दो बेरिंग या सब बेरिंग खराब है। तो ये टोयोटा इटियोस गाड़ी है। इस केस में नक्कल में बेरिंग ना होके ये हब में दे रखा होता है, और कंप्लीट हब चेंज होता है इसके लिए। और गाड़ियाँ जैसे ऑल्टो वैगनार इस टाइप की गाड़ियाँ होंगी उसमें नक्कल के अंदर बेरिंग लगा होता है, सिर्फ बेरिंग बेरिंग चेंज हो जाता है 700-800 रुपये का। और इसमें पूरा हब चेंज होता है। ये हब काफ़ी कॉस्टली भी आता है, लेकिन इसकी लाइफ भी ज़्यादा होती है क्योंकि ये प्रॉपरली पैक्ड होता है। क्योंकि बेरिंग ख़राब ही होता है आपका पानी जाने से, बाहर अगर कोई अंदर की ग्रीस सूख जाने से, एयर के कांटेक्ट में आने से जंग लग जाती है, उस तरीके से ख़राब होता है।